Max altitude reached. 120 मीटर पे मैक्सिमम हाइट अचीव्ड। तो आप देख सकते हैं इस तरह का व्यू आता है 120 मीटर पे। आगे भी इसकी आवाज़ आ रही है। ये अब ये लैंड नहीं हो रहा, ये तो ऊपर जा ही जा रहा है। Return to home. ये तो ऊपर जा ही जा रहा है। अरे अरे अरे, पर ये हाइट क्यों नहीं लूज कर रहा है? 120 मीटर पे ही है। टैप टू कैंसल। ये एक्चुअली हाइट गेन कर रहा है। हाइट लूज नहीं कर रहा और 35% बैटरी रह गई है। अब लूज कर रहा है, ठीक है।